गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल नखरी वाली महीने की चैनल पे आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगी आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से एक चैलेंज लेके आ गई हूँ, एक वीडियो लेके आ गई हूँ, स्टिचिंग चैलेंज वीडियो, जो कि बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी मेरे सब्सक्राइबर्स की। पुरानी वीडियो पड़े हुए हैं बट उनको और नए वीडियो चाहिए। तो आज मैंने सोचा क्यों नहीं, आज मैं प्यारा सा एक वीडियो बना लेती हूँ, छोटा सा स्टिचिंग वीडियो। और थोड़ी सी सर्दी भी लग रही थी मुझे, तो मैंने सोचा कि अच्छा है, सर्दी में छींके और अच्छी आएंगी। तो फिर आ गई मैं आपके लिए प्यारा सा वीडियो लेके। और वीडियो अच्छा लगा करे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करा करिए। आपके सब्सक्राइब का और आपके लाइक का इंतज़ार रहता है, और कमेंट का भी तो उससे भी ज़्यादा रहता है कि आप लोग के क्या माइंड में, अगर वीडियो देख के कैसा फील किया, कैसा थॉट्स आते हैं। तो प्लीज़ मुझे शेयर करा करो। आप लोग छोटे सा कमेंट जरूर करके एक सपोर्ट किया करो, अच्छा लगता है। क्योंकि कमेंट आते हैं तो वीडियो बनाने का और मन करता है, लाइक आते हैं, सब्सक्राइब होता है चैनल, तो फिर थोड़ा सा अच्छा लगता है कि हाँ, हमें और इस टाइप से वीडियो बनानी चाहिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। पहली छींक आने में टाइम लगता है थोड़ा सा। दो, रुक गई। फिर से रुक गई। ओके फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब करिएगा। और मुझे आप लोग को एक काम देके जा रही हूँ, अगर कोई भी मेरी छींकें गिन सकता है कि इस वीडियो में मैंने कितनी छींकें करी हैं, तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर डालिएगा, आपके लिए काम है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बेटे के लव यू, मेरी प्यारी सी फैमिली, लव यू। नखरे वाली बहन के चैनल के सारे सब्सक्राइबर का दिल से स्वागत रहता है।